अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। मदीना मुनव्वरा साइट्स एंड साउंड्स की सीरीज़ में एक मरतबा फिर आप सबको खुश आमदीद। आज हम विज़िट कर रहे हैं एक छोटी सी यहाँ पर फूड स्ट्रीट है, उसका नाम है कुबा फ्रंट। ये विज़िट करते हैं और देखते हैं इसमें कुबा फ्रंट में हमें देखने को क्या क्या मिलता है। चलिए जी आगे चलते हैं। अभी मैं जो मस्जिद गमामा वाली साइड है उसको क्रॉस करके आगे आया हूँ। एक छोटा सा इलाका है यहाँ पर, और यहाँ पर जो है ये फूड स्ट्रीट है। ये यहाँ की बहुत मशहूर फूड स्ट्रीट है। यहाँ पर तकरीबन तमाम ही जो इंटरनेशनल एक्सक्यूज़ मी और लोकल जो ब्रांड्स हैं वो आपको मिलेंगे। फास्ट फूड के भी मिलेंगे और फिर यहाँ पर ज्वेलरी की शॉप्स भी हैं। ये अभी शुरू में जो है वो ज्वेलरी की शॉप्स नज़र आ रही हैं। जगह जगह बेंच वगैरह बने हुए हैं बैठने के लिए। एक फार्मेसी भी यहाँ पर नज़र आ गई है और उसके बाद फिर आगे जो है वो खाने पीने की जो चीज़ें वो शुरू हो रही हैं। सबसे पहले शवारमा आ रहा है। और इस तरफ है खुशबू की शॉप, औद परफ्यूम्स वगैरह हैं। बगूटा कैफ़े के साथ है शवारमर। ये यहाँ पर गिफ्ट शॉप आ गई इस तरफ, और टिम हॉर्टन्स। ये देखकर तो मुझे लाहौर वाला सीन याद आ गया, खिड़की तोड़ रश होता है। यहाँ पर सुकून है, अभी फ़िलहाल रश नहीं है। और इस तरफ आ गया कीफ़ा स्पेशलिटी का कॉफ़ी शॉप आ गई यहाँ पर इस तरफ। और ये भी एक गिफ्ट शॉप है। ATM भी यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। ये परफ्यूम्स की शॉप्स इस तरफ। डोमिनोज़ खाने पीने के शौकीन हजरात के लिए काफ़ी ब्रांड्स है। ये डोमिनोज़ आ गया इधर। सेफ्रॉन थ्रेड्स 44X। और यहाँ पर बार्न्स भी है सिंस 1992। बार्न्स। एक और काफ़ी शॉप आ गई इस तरफ, रेशो काफ़ी शॉप। ठीक है जी, अब दूसरी जानिब चलते हैं। ये आ गई जनाब जूस सीक्रेट। जी जूस के भी सीक्रेट होते हैं, ये मुझे आज पता लग गया है। ये परफ्यूम फ्रंट साइड। ये सामने एक आ गया लोकल ब्रांड है, ये फ्लात 9 कहवा काफ़ी शॉप है ये भी। फिर आगे टेक्सास आ रहा है, टेक्सास चिकन्स अमेरिकन्स। बर्गर किंग आ गया जी। ये लो जी, बर्गर किंग के शदाइयों के लिए बर्गर किंग भी है यहाँ पर। इसके बाद लोकल ब्रांड है यहाँ का आइसक्रीम अल आसमा। फिर एक और ब्रांड है, मुझे पढ़ा नहीं जा रहा, बड़ी रस्मुल ख़त जो है वो बड़ा अजीब सा पढ़ा नहीं जा रहा क्या है।
MID, ये माइदी, ये माइदी स्टोर है। आगे फिर वो ATMs वगैरह हैं और यहाँ पर खुशबू की शॉप है और ये बैठने का इलाका। आगे और भी काफ़ी सारी मोवेनपिक नज़र आ रही है यहाँ पर, और लोकल ब्रांड्स हैं वो भी नज़र आ रहे हैं। आपके पास इबादत करने के बाद कुछ टाइम बाकी हो तो यहाँ पर आप रिलैक्स कर सकते हैं। शाम के वक्त यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त माहौल होता है। आजकल मौसम भी वैसे बड़ा ज़बरदस्त है, इतनी गर्मी नहीं होती। दिन के वक्त थोड़ा सा हार्ड होता है मौसम, लेकिन सुबह और फिर मगरिब के वक्त से कुछ पहले तक मौसम जो है वो बहुत ज़बरदस्त हो जाता है। तो ये थी जनाब आज की वीडियो मदीना साइट्स एंड साउंड्स के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में मज़ीद जो है साइट्स जो है वो मैं एक्सप्लोर करूँगा और आपके साथ शेयर करूँगा। मदीना मुनव्वरा से अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।